हेलो गाइस, मैं दुर्गा दाकर। अभी हम आए हैं खेत पे। हमारी दवाई है, हम छिड़कने आए हैं गोभी पे। सोलोमोन है, एम्प्लिको है, जिपको है, कोराजन है और एमस्टार, सब तो फर्स्ट क्लास दवाई है। ये इधर पानी की कैन है। अभी पूरी तरह पानी पानी खेत में पानी भरा हुआ है। एक मशीन ये है, एक और उधर चल रही है। वो उससे गोभी में इल्ली की स्प्रे कर रहे हैं दवाई का। फिर उसके बाद मक्का में इल्ली का स्प्रे करेंगे। किसानों को पूरे दिन यही चलता रहता है, कभी इसमें दवाई छिड़कनी, कभी उसमें छिड़कनी। सबको ऐसा लगता है कि किसान बहुत आराम से रहता है। आराम से नहीं रहता है, बहुत मेहनत करनी पड़ती है।